स्टूडेंट का आरकेसी के साइट पर स्वागत है जो एसएससी का तैयारी कर रहे हैं। एसएससी के जो स्टूडेंट हैं उनका डिमांड था कि सर प्रीवियस टेस्ट करवा दीजिए, एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैं लेवल तो अच्छा रखता हूँ और आपको जो ये था कि सर प्रीवियस टेस्ट करवा दीजिए, तो इसके लिए मैराथन टेस्ट मैं करवाता था, पर स्टूडेंट का टाइमिंग मैच नहीं कर रहा। वो सभी लोग अलग अलग टाइम, तो अलग अलग पॉसिबल नहीं है, पर हमने आज सारे टेस्ट को एक जगह कंपाइल करके एक मंथ में नवंबर में डाला है। उसके लिए मैंने ये वीडियो आपको एक छोटा सा दे रहा हूँ, जिसका आईडी जो भी है सारा मैं इस वीडियो के लिंक में ही दे दिया हूँ कि ये आईडी आपको मिलेगा। तो सारे प्रीवियस टेस्ट के मैटर हैं एक्चुअल एग्जाम के, तो आप अपना बेस्ट देने का एक प्रयास कर सकते हैं कि जो लॉगिन में दिया गया है वो सारे आईडी आपको वहाँ शो कर रहे हैं। नवंबर मंथ में 17,767, 17,770, 17,807, 17,806, 17,805, 17,804, ये सभी जो भी आईडी हैं, 17,803, 17,802, 17,801, 17,800, 17,799, 17,798, 17,797, 17,796, 17,795, 17,794, 17,793, 17,792, 17,791, 17,790, 17,789, 17,788, 17,787, 17,786, 17,785, 17,784, 17,783, 17,782, 17,781, 17,780, 17,779 और 17,776। तो आपको ये सारे टेस्ट जो भी मैंने यहाँ दिए हैं वो आपको एग्जाम के लिए है। प्रीवियस कंटेंट्स है, आरकेसी के होम पेज पर जाना है। जो स्टूडेंट नए हैं उनके लिए रजिस्टर करके करना होगा। जो पुराने हैं आपके एग्जाम में गया हुआ है, CHSL देना हो उसमें ये टेस्ट है, CGL देना उसमें टेस्ट है, DO कैग देना उसमें टेस्ट है, अदर देन कैग DO है उसमें भी ये टेस्ट है। अपना बेस्ट दें और अपना बेस्ट परफॉर्म करने के लिए आप ये प्रयास करें। आज के दिन आपके लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है क्योंकि एग्जाम आपका आ चुका है। तो आप आज ये होल डे में लगभग 30 टेस्ट है, उसका होल डे प्रयास करिए और शाम तक देखकर रात में जो मैं 10 बजे रिजल्ट बनाऊंगा उसमें अपना परफॉर्मेंस देखिएगा। बेस्ट ऑफ लक फ्रॉम आरकेसी।